भैंसे यहाँ बैठकर लोगों का पागल बना रहा है। चल हट यहाँ से। सॉरी, मैं तो मजाक कर रहा था। अब किसका फोन आया? चल चाहिए चाहिए चाहिए, चल चाहिए चाहिए चाहिए। हेलो, कौन? मोटे, फोन को स्पीकर पर डाल, मैं भी तो देखूं कौन है। मोटे, इस चुड़ैल की बच्ची से डर मत, जल्दी से चंपा से शर्त लगा और जीत कर पार्टी करने आ जा। तुम्हें शर्त मंजूर है चंपा? मोटे, चंपा से बचना मुमकिन ही नहीं नामुमकिन है। मेरी भी 3 शर्तें हैं, अगर ये पूरी कर ली तो तू पार्टी कर सकता है। दोस्तों, पार्ट 2 के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।